गाइस वीडियो लास्ट तक वॉच कीजिए, बहुत मजा आने वाला है। देखिए अबराम भाई किस तरह से हो रहे हैं। अरे यार हाथ तो काटने के लिए आवाज नहीं आ रही। तो यार ये कहाँ से आने लगी। इसका नाक भी बंद कर दिया, कहाँ से सांस ले गए। तो यार देखो क्या है, ये तो परेशान